देखिए दोस्तों, ये है लुकास का अल्टरनेटर है। ये 100 एम्पेयर वाला, जिसको SI है 140 बोलता है। तो रिपेयर होने के लिए आया हमारे पास। देखिए, पूरा अल्टरनेटर खोल के लेके आया है पार्टी। ये एक्चुअली बास में लगा हुआ है, जो टाटा का बास होता है, टाटा इंजन वाला बास में ये अल्टरनेटर फिटिंग है। तो रास्ता में तो फेलियर हो गया था, पार्टी चेंज कर रहा था, बनाने का कोशिश किया, लेकिन शायद कुछ प्रॉब्लम हुआ, बना नहीं पाया। तो पार्टी का कहना है रेक्टिफायर गड़बड़ है। तो रेक्टिफायर पार्टी खुद खरीद लिया था। तो लेकिन ये रेक्टिफायर चेंज करने के बाद भी शायद ये प्रॉब्लम सोल्यूशन नहीं हो रहा था, तो हमारे पास अभी लेके आया। तो हम जो अभी देखा, जो इसमें देखा, देखिए ब्रैकेट में एक्चुअली प्रॉब्लम है। ये ब्रैकेट का प्रॉब्लम का वजह से ही ये अल्टरनेटर चार्ज नहीं दे रहा था। तो इसमें फ़िलहाल तो हमको ब्रैकेट और रेक्टिफायर नया लगाना है। और ये जो 5 पिन वाला रेगुलेटर है, तो देखिए ये सब अभी रेगुलेटर टेस्टर में ही चेक होगा, क्योंकि हमारा रेगुलेटर टेस्टर में तो ये ठीक बता रहा है। क्योंकि इसको आप बैटरी से नहीं चेक कर पाएंगे। अभी सब सेंसर वाला है, लेकिन ये तो ओल्ड मॉडल वाला ही है, BS4 वाला है। तो ये सब रेगुलेटर को चेक करने के लिए सबसे अच्छा तरीका है यही है कि रेगुलर टेस्टर, नहीं तो आप अल्टरनेटर में फिट करके चेक कीजिए। बैटरी में चेक करना चाहिए तो प्रॉब्लम हो सकता है। तो ये पूरा अल्टरनेटर हम असेंबली कर रहे हैं, आप लोग देखते रहिए।
देखिए ऑल्टरनेटर तो कंप्लीट हो गया, अभी टेस्ट करके आप लोग को दिखाता हूँ। देखिए चार्जिंग टेस्टिंग तो कंप्लीट हो गया, ऑल्टरनेटर तो परफेक्ट चार्ज दे रहा है, 28+ दे ही रहा है। तो इसका मतलब मेन है कि ये ब्रैकेट में ही प्रॉब्लम है। एक्चुअली ये ब्रैकेट से अर्थिंग रेगुलेटर नहीं ले पा रहा था, यही इसका मेन प्रॉब्लम था। ये रेक्टिफायर इसलिए हमने यहाँ लगा दिया क्योंकि पार्टी लेके आया तो बोला रेक्टिफायर चेंज कर दीजिए, तो उसके लिए रेक्टिफायर चेंज कर दिया, नहीं तो ओल्ड रेक्टिफायर भी ठीक है। वीडियो अगर अच्छा लगा तो जरूर लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। नया फ्रेंड है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। थैंक यू।